ये लो भाई, पीछे देख रहे हो, पीछे पत्थर है और ये डैम है वाला इलाका है, डैम है ये, ठीक है। देखो नीचे, और डैम के ये पत्थरों के दोनों साइड में लेफ्ट एंड राइट में अच्छी वाली सीढ़ियाँ हैं, परंतु ये सीढ़ियाँ नहीं अपनानी है, उल्टे काम करने हैं, ठीक है। पत्थरों के ऊपर से चलना है, ये भी अलग से एक एक्सपीरियंस मिल रहा है, ठीक है। इसमें इसको बोलते हैं उड़ता हुआ पंगा लेना, कभी मत करना जब तक प्रैक्टिस नहीं हो, और प्रैक्टिस हो भी तो किसी प्रोफेशनल साथ बंदे के साथ रहना। देखो, थैंक यू, बहुत ही बढ़िया। डैम से सीढ़ियों को नया अपना के, दोनों साइड में सीढ़ियाँ हैं, परंतु उनमें से नहीं उतरे हम उतरे हैं पत्थरों के ऊपर पाँव रख के, ठीक है। हालांकि 217 सीढ़ियाँ दोनों साइड में, लेफ्ट एंड राइट, बट नॉट फॉलोइंग रूल्स एंड रेगुलेशन, टेकिंग अननेसेसरी पंगा, बट सक्सेसफुल। थैंक यू। ये है जी खेता, जिसको एक्यूल्टस बोलते हैं। इसके ये कच्चे पत्ते लीजिए, आप दिखाइए, आप नज़दीक में आके ये कच्चे पत्ते आपने ले लिए और इसको आप मैश कीजिए अच्छी तरह से, जितना ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इस कच्चे पत्ते का ये आपने मैश कर लिया, इसको इस तरह से इनहेल कीजिए, और इस पर आपका ना कोई पैसा लग रहा है ना कुछ लग रहा है, ये नेचुरल चीज़ है, खेत में आपको मिल जाएंगे जहाँ से पत्ते नीचे से काटे हों। और इसको सूंघते हुए सूंघिए, मतलब कम से कम 10-15 मिनट अपनी मुट्ठी में लेके। इससे आपको किस चीज़ में राहत मिलेगी? नज़ला, खांसी, जुकाम, ये काफ़ी चीज़ें और बहुत सारी चीज़ों का मतलब ये है कि इसके कच्चों पत्तों की खुशबू अंदर लेना, ठीक है। और ये आपको कोई मतलब इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और इसके साथ साथ मेरा कोई प्लान नहीं था इसके बारे में बताना, ये भी साथ साथ बता देता हूँ। ये मैं लकी आदमी हूँ, ये मिल गया जी कड़ी पत्ता, जिसके पत्ते भी बिल्कुल कच्चे हैं, आप देख सकते हैं। इसको बस इसको चबा लीजिए, कड़ी पत्तों को। ये पेट के लिए, डायबिटीज के लिए ये अच्छा है, और ये आपको किसी भी नज़ला, खांसी, जुकाम के लिए अच्छा है, अपनाइए। और इसमें ये फरी का नुस्खा मैंने आपको बता दिया। ये जी खेतों का और गाँव का टाइप का सीजन, खेतों में ये लकड़ियाँ इस तरह से बांध लिया, तोड़ के इधर सिंपल रहना, खाना पीना है। ये खेत में मतलब को खोदने के लिए एरो, और ये कल्टीवेटर, और कल्टीवेटर में देसी जुगाड़ करके रखा है, इस पे वजन के लिए दोनों साइड में पत्थर। इसमें हरियाणा फेमस है देसी जुगाड़ में। और अभी हम यहाँ DLF के एरिया में एक बाग में, आप देख सकते हैं बाग, जहाँ पे नीचे ऊपर आमों के पेड़ हैं, नीचे ये है गेहूं का खेत, और ये पालक, वाह वाह वाह, ठीक है। ये मेथी है, तो इसकी ज़्यादा संभाल नहीं है। वाह, फंटास्टिक। और कहते हैं कि सुबह सुबह अगर बहते हुए पानी के दर्शन हो जाए, खाली पेट घूमते हुए, ये पानी चल रहा है खेतों में, देख रहे हैं, क्या आवाज़ का आनंद लीजिए, ठीक है। और ये पानी कहाँ से आ रहा है, उसके पास मैं लेके चलूँगा आपको। पानी आ रहा है ट्यूबवेल से, ये लो जी, ये ट्यूबवेल बिल्कुल बढ़िया, ठीक है। आप देख सकते हैं इस ट्यूबवेल को, और इस ट्यूबवेल का पानी बिल्कुल झरने के माफिक है। मैं पी के दिखाता हूँ आपको। वाह वाह, आनंद ही आनंद। सुबह सुबह 6-7 किलोमीटर की ट्रैकिंग हो गई। उसके बाद इस DLF के बाग में से निकलते हुए ये हमारे शोगन साहब हैं, हाथ हिलाइए शोगन साहब, धन्यवाद कीजिए कुदरत का। आगे कुत्ते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे पास इलाज है उसका, वो मेरा दोस्त है। ये है जी, क्या है, फूल गोभी, ठीक है। और फटाफट कवर कर लेते हैं। ये पशुओं का चारा है, किसको बोलते हैं, बरसीम। सर्दियों का अब मज़ा ही अलग है शोगन साहब। ये देखो, वाह वाह वाह, लहसुन, और साइड में ड्योली के ऊपर कच्चा ये धनिया। अच्छा, ये प्योद है, सॉरी, हाँ, ये किस चीज़ की प्योद है?
हाँ सही बोल रहे हो आप, तो ये प्योद है, प्योद है, ये पता लगता है एक्सपीरियंस्ड आदमी का और नॉन एक्सपीरियंस्ड आदमी का। मैं ठहरा फौजी। हाँ, और ये देखिए एक और ट्यूबवेल है। वाह वाह, देखिए खेतों में होता क्या है। यस यस, ये मुर्गा, देसी मुर्गा। ठीक है, अभी लेडीज़ को अवॉइड करेंगे इसमें आने के लिए। यस यस, ये जी बाबा, ये है जी रक्षक इनका, दिन रात का रक्षक। अरे वे, हमने इसको डिस्टर्ब कर दिया। ये खेत में जो फल फ्रूट पैदा होता है उसके लिए वैन मल्टीपर्पज, ये छोटी सी रिक्शा, और इसको बोलते हैं छाबड़ी। ये सहतूत के डंडियों से बनाई जाती है। ठीक है, ये है जी खेत का दृश्य, और हरे हरे खेत आम के पेड़ों के नीचे, और आम के पेड़ भी बिल्कुल साइंटिफिक ढंग से एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट से परामर्श करके लगाए गए हैं, बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस पे हैं। ये फिर बरसीम आ गया, बरसीम को दिखा देता है। इनके पास पशु भी हैं और मुर्गे भी हैं, और रात को रक्षा के लिए एक वो रखा हुआ है पेट। और ये बहुत कीमती चीज़ आ गई शोगन साहब, आज तो आप कमाल हो गया। देख लो आंवला, आंवला फ्रेश, ये आंवले का पेड़ है जी। अभी हम फ्रेश आंवले तोड़ेंगे। वो इधर एक डंडी है, उसको पहले में हमने तोड़े थे, वो खींचो। ठीक है, ओहो ये कसी हो गया। नहीं नहीं, आंवला खा के चलेंगे। 2 आंवला बहुत है, ये काफ़ी बड़े साइज़ का। देख लो बिना दाग के है तो कहीं पे मिल जाएगा। मिल गया, मेरे को तो मिल गया। मेरी चॉइस को ज़्यादा सुपर चॉइस नहीं होती। ये 2 आंवले काफ़ी हैं, और आंवले के फ़ायदों के लिए आप नेट पे जाइए, चेक कीजिए, अनगिनत फ़ायदे हैं। ठीक है, खाली पेट 2 आंवले चबा लो बस है, और नीम की दातुन कर लो। और उससे पहले सुबह सुबह घूमने जाने से पहले हल्दी अदरक और कच्ची हल्दी, अदरक और लहसुन, इसको कूट के और इसका पानी में उबाल के उसको पानी को पीजिए, बहुत सारी बीमारियां पास में नहीं आएंगी। ये लो जी, ये था जी आज का हमारा घूमते घूमते जल्दबाजी में बनाया वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट्स कीजिए, और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। फंटास्टिक, फिर मिलेंगे दोबारा आने वाले संडे को। ट्रिपल टी ग्रुप की तरफ से ट्रैक टाइटन्स ऑफ ट्राई सिटी, इसमें 9th + 7 16th फैब को मोंडी हिल्स की पहाड़ियों में हमारी ट्रैकिंग रहेगी, जो हर संडे कहीं न कहीं रहती थी। पिछले संडे को हमारी ट्रैकिंग थी सिसवा डैम पर 9th फैब को, और जिसमें हमने बहुत लुत्फ़ उठाया। उसकी वीडियोज़ आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं और आनंद ले सकते हैं नेचर का। थैंक यू वेरी मच।